सिंध नदी तट पे बना एक प्यारा स्थान, धाम रतनगढ़ नाम है, जाने सकल जहां। शारदा करो सहाय, गौरी सुत गणराज गजानन, करियो कृपायान के रिद्धि सिद्धि के तुम हो दाता। संजो तुमको रही बुलाए, इतिहासों में पढ़ी लिखी जो, आज वो गाथा रही सुना, जय हो जय दतिया की माटी, जिसकी महिमा कही न जाए, इतनी प्यारी है सुंदरता। पुराणे रहे बता, चमत्कार की ये है धरती माँ। चमत्कार की है ये धरती, वेद पुराण रहे बतलाए, आज रतनगढ़ धाम की महिमा, संजो तुमको रही बताए, बड़ी ही सुंदर लिखी कहानी। सुनियो सब जन ध्यान लगाए, सदी तेरहवीं का है किस्सा, जो सबको है रहे सुनाए। सिंध नदी तट कुंवर रतन सिंह, जहाँ के राजा है कहला, रतन सिंह के नाम से भैया, दुश्मन थर थर कांपे जहाँ, रतन सिंह के राज में भैया, कोई भी नहीं दुखी रह पा, ध्वजा पताका रतन सिंह की, चारों तरफ थी फहरा, दिन पे दिन राजा का वैभव, यश और कीर्ति बढ़ती जा, दिन पे दिन राजा का वैभव। दिन पे दिन राजा का वैभव, यश और कीर्ति बढ़ती जाए, समय चला फिर अपनी चाल से, समय बीतता पल पल जा, एक दिवस फिर रतन सिंह ने राजा पुत्र को दिया बनाए, बोले रतन सिंह गंगाधर से, बेटा मेरे सुनो युवराज, राज काज कुछ करना ऐसा, चारों तरफ ध्वजा फहरा, जो कोई भी तुमको देखे, रतन सिंह का पुत्र बुला, नाम कभी ना झुकने देना, चाहे जान भले ही जाए, ऐसा शासन किया पुत्र ने, धर्म ध्वजा चहुदिस फहरा, नाम बढ़ाया अपने पिता का, ऐसा शासन दिया चला, नाम बढ़ाया अपने पिता का। नाम बढ़ाया अपने पिता का, ऐसा शासन दिया चला, एक समय फिर ऐसा आया, दिया विधि ने चक्र चला, रतन सिंह राजा महाराजा, बीमारी से गए सता, कुछ दिन बीते रतन सिंह को, गए महाराजा स्वर्ग सिधार, महारानी श्री चंद्रकला जी, सती हो गई संग महाराज, पुत्र पे आ गया संकट भारी, कोहानी में होए सहाय, कौन विपत में बने सहायक, ऐसो साथ पिता को राय, सब कुछ तो मिलता जीवन में, लेकिन नहीं पिता मिल पा, रतन सिंह की मौत पे उनका, रोवे पुत्र आंख बिलखा, रतन सिंह की मौत पे उनका।
दासी रानी राजा रतन सिंह के घर में 2 संतानें गई फिर आए, नाम पुत्र का गंगाराम था। पुत्री श्री मड़ूला राय, बचपन से माड़ूला देवी, शांतशील स्वभाव की राय, बड़े हुए जब पुत्र पुत्री। रोज शिकार खेल में जहाँ शेर चीतरा हिरन पशु को एक ही बाने में मार गिरा। जीव सुनो जो हाहट उनकी, अपनी गुफा में छिप छिप जहाँ जहरीले जो जीव थे वन में। कुंवरे सिंह के बध में राय, जहरीले जो जीव थे वन में। जंगल से घर को आ, रात को सोते वक्त उन्हें तब रोज भयानक सपने सताए, का एक चौक उठ जावे। सिंध नदी तट के युवराज रानी चंद्रकला बेटे को देखो ना देती है लगा, समझावे बेटे बेटी को। बात मानना गंगा राय, अब शिकार खेलन ना जइयो। बोली रानी उन्हें समझा, तुम मेरी अखियों के तारे, तुम में बसे है प्राण हमारे, इसीलिए ना जाना अपन को। बार बार माता समझा, इसीलिए ना जाना बन को। इसीलिए ना जाना बन को, बार बार माता समझा। जैसे तैसे बीता समय फिर राज करे उनका युवराज, बेटी माड़ूला राजा की अति सुंदर गुणवान सुहाग, जिसकी सुंदरता को देख के चंद्र घटा भी छुप छुप जाए। ऐसी दिखती थी वो बेटी जो पूनम का चांद दिखा, बेटी माड़ूला राजा की। रोज नहाने पोखर जाए, केस दिखे ऐसे बेटी के, जैसे चंद्र छटा बिखरा एक दिवस माड़ूला जी के। कैसे उलझ गए नदी में जाए, कछू केस माड़ूला जी ने दिए नदी के माध्य बहा, कछू केस माड़ूला जी ने। कछू केस माड़ूला जी ने दिए नदी के माध्य बहा, नदी की धार से केस बहा के अलाउद्दीन के राज्य में आ। अलाउद्दीन दिल्ली का राजा, जो शासक दिल्ली को राय, पड़ी नजर उनके मंत्री की। उसने लीना केस उठा, देखे केस फिर महाराजा ने सोने जैसे केस दिखा। बोले राजा मंत्री वर से, सुनियो मंत्री गाने लगा, वो भी कितनी सुंदर होगी, जिसके लाए तुम केस उठा। मोहित हो गया केस पे राजा, अपने केस रहा सहलाए। बोला अल्लाह केस जिसके
गंगाराम को शीश झुकाए पत्र दिया मेरे राजा ने। महाराजा पढ़ो ध्यान लगाए पत्र दिया मेरे राजा ने। पत्र दिया मेरे राजा ने, महाराजा पढ़ो ध्यान लगाए। पत्र को पढ़कर गंगाराम जी मन में गए सना का खाए। बादशाह ने लिखा था उसमें, सुन लो बात तुम गंगाराम अपनी बहन मढ़ूला जी का। हमसे दो तुम ब्याह रचाए महाराज श्री गंगाराम ने। तभी बहन को लिया बुला देवी माड़ूला देवी को। पूरा हाल दिया बतला, दिल्ली का शासक है खिलजी। हमसे युद्ध करन को बोली माड़ूला भैया से। क्यों भैया तुम रहे घबरा, वीर नहीं डरते हैं युद्ध से। चाहे जान भले ही जाए, वीर नहीं डरते हैं युद्ध से। वीर नहीं डरते हैं युद्ध से, चाहे जान भले ही जाए। भैया दे दो उसे चुनौती, अपना युद्ध का बिगुल बजा। तभी राजा श्री गंगाराम ने युद्ध का दिया आदेश सुना। ऐसे सज गए गंगाराम जी जैसे इंद्र अखाड़े जाए। अपनी बांधी ध्वजा पताका, साथ मिली तलवार उठा। कई दिवस तक चला युद्ध फिर, धरती अंबर गए थर्रा। 1000 दिल्ली के सैनिक गए युद्ध में मारे जाए। बादशाह ने याद में उनकी एक मकबरा दिया बनवा। लेकिन तभी एक चुगलखोर ने युद्ध में कर दी चुगलिया। लेकिन तभी एक चुगलखोर ने युद्ध में कर दी चुगलिया। धाम रतनगढ़ के जो राज थे बादशाह को दिए बतला। एक बाबरी बनी रतनगढ़, जिसका जल अमृत कहला। उसके जल को जो भी इंसान अपने घाव में ऐधी लगा, रोग दूर उसके हो जाते। वो जल देता घाव मिटा। उसी वक्त राजा के सैनिक महल के अंदर पहुंचे जा। राजा के सैनिक ने जल को अपने जिस्म पे लिया लगा। सूख गई वो वही बाबरी, क्योंकि रक्त वो गंदा रहा। पानी के संकट से फिर जा त्राही माँ में रही चिल्ला। पानी के संकट से फिर जा। पानी के संकट से फिर जा, त्राही माँ में रही चिल्ला। तभी देवी माड़ूला जी ने धरती माँ से कहा, सुना माँ अपने में हमें संभालो। मैया आप की जय जय राम। तभी देवी माड़ूला धरती गई, परिवार के सहित समाय हुई। आकाश बाड़ी अंबर से तेज से बिजली कड़की जा। जब तक सूरज चांद रहेगा धाम रतनगढ़ पूजा जाए। अमर रहे देवी माड़ूला, अमर रहेगा गंगारा। उसी दिवस से धाम रतनगढ़ मेला लगता देख लो जाए। बड़ा ही सुंदर बना है मंदिर, जिसकी शोभा कहीं न जाए। बड़ा ही सुंदर बना है मंदिर।
भैया